सतगुरु आश्रम मीना बाजार चैनल के माध्यम से मैं अपने सभी दर्शकों का, सभी प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्रेमियों, आजकल अंग्रेजी दवाओं का प्रचलन ज़्यादा हो गया है, जिसके परिणाम स्वरूप तमाम बड़ी बड़ी भयंकर बीमारियां आ रही हैं, क्योंकि उसमें साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होता है। जितनी भी दवाएं हैं एक मर्ज़ को ठीक करती हैं, तो और तमाम बीमारियां हमारे सामने खड़ी हो जाती हैं। लेकिन आप लोग विचार करिए कि आज के 100 वर्ष पहले, यानी आप हमारी आपकी लाइफ के आगे तीसरी पीढ़ी आप ले लीजिए, उस समय के लोग बहुत ताकतवर होते थे, कोई भयंकर बीमारियां नहीं होती थी। इसका मेन उद्देश्य और मेन कारण यही एक था कि वो लोग आयुर्वेद पे डिपेंड थे और जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया करते थे। लेकिन आजकल अंग्रेजी दवाओं के कारण और केमिकल युक्त वस्तुओं का इस्तेमाल करने की वजह से भयंकर बीमारियां आ रही हैं। तो प्रेमियों, आज हम आपको बताना चाहेंगे ये आप एक जड़ी बूटी के विषय में जो आप देख रहे हैं। ये भारत में हर जगह मिल जाती है और जिसको गांव में अड़ूसा कहा जाता है या कहीं कहीं पे रुसाह भी कहते हैं। ये बहुत ही कीमती जड़ी बूटी है। इसके आप देख रहे हैं, ये बहुत कीमती होती है और किसी भी प्रकार की अगर सर्दी है या खांसी है, जुखाम है, तो उसको ये जड़ से ठीक कर देती है। इसमें किसी भी दवा की और ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर खांसी चाहे जितनी आ रही हो, चाहे जितना बुखार हो, पुराने से पुराना बुखार हो और सर्दी भी ज़्यादा हो रही हो, तो उसके लिए भी ये बहुत ही रामबाण दवाई है। इसका आप इस्तेमाल करें और बिल्कुल ही आप ठीक हो जाएंगे। इसमें कोई शंका नहीं है, कोई डाउट नहीं है। तो इसके इस्तेमाल कैसे करना है आपको ये भी बता दें। इसकी जो पीले पत्ते हैं, ये वाले आप देख रहे हैं, ये वाले पीले पत्ते, ये पीले पत्ते आप तलाश कर लीजिए और ये पीले पत्ते लेकर के इनको लगभग 1 गिलास पानी में आप पकाइए। 7-8 पत्ते हों और उसी में आप गुरच मिला दीजिए। ये भी आपको हम दिखाने वाले हैं, गुरच, जिसको गिलोय भी कहा जाता है। इसको भी मिलाइए और उसी में थोड़ी सी काली मिर्च मिला दीजिए। अब इसको खूब पका करके काढ़ा बना लीजिए। जब आधा पानी जल जाए तो उसको छान करके आप पीजिए। सर्दी, खांसी, बुखार बिल्कुल ठीक हो जाएगा। डाइजेशन भी ठीक होगा। ये है प्रेमियों, सारे शरीर की रिपेयरिंग करती है। ऐसी मान के चलो, ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसको ये कंट्रोल न कर ले। लगभग 70% बीमारियों से ये राहत दिलाएगी। बहुत ही कीमती चीज़ है। इसका आप इस्तेमाल करिए, इससे बहुत बड़ा फ़ायदा आपको मिलेगा। और ये हमारा चैनल और ये हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए और ऑल पे क्लिक कर दीजिए। और चलिए फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी के लिए हमारी हार्दिक शुभकामनाएं।